हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं कफ ट्रीटमेंट की। वैसे होम्योपैथी में कफ को ठीक करने के लिए ढेर सारी मेडिसिन हैं जो कि उनके इंडिकेशन के बेसिस पर यूज़ की जाती हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग एक ऐसी मेडिसिन की बात कर रहे हैं जो कि मोर फ्रिक्वेंटली यूज़ की जाती है और प्राइमरी स्टेज में कफ को ठीक कर देती है। चाहे बच्चा हो चाहे बड़े लोग हों, दोनों लोग इस दवा को यूज कर सकते हैं सिमिलर तरीके से। कई लोग ऐसे होते हैं जिनकी शिकायत होती है कि जरा सा भी ठंड लगी तो उनको कफ स्टार्ट हो जाती है, खांसी स्टार्ट हो जाती है। और जो स्टर्नम है, स्टर्नम मतलब ये आगे वाला जो पोर्शन है जहां पे टाई लगती है, वहां पे एक बड़ी सी हड्डी है, उसको स्टर्नम बोलते हैं। उसके पीछे सुरहुरी सी होने लगती है, सरसराहट सी होने लगती है और फिर कफ स्टार्ट हो जाती है। जरा सा भी बाहर गए, मौसम चेंज हुआ और कफ स्टार्ट हो जाती है, तभी इस दवा को यूज कर सकते हैं। दवा का नाम क्या है, कैसे लें इसको, उसके पहले इंडिकेशन समझते हैं। तो देखिए लिखा है कफ रिटर्न विथ एवरी फ्रेश कोल्ड। जब भी जरा सा भी ठंडी लगती है तो कफ स्टार्ट हो जाती है। दूसरा है टिकलिंग बिहाइंड द स्टर्नम प्रोड्यूस कांस्टेंट हैकिंग कफ, यानी जो स्टर्नम है उसके पीछे सरसराहट सी होने लगती है। जैसे यहाँ पे टाई जहां पे लगती है ना, जहां पे टाई लगी रहती है, यहाँ पे टाई लगती है फिर नीचे लटकती रहती है, तो जहां पे लटकती है उस वाले पोर्शन को क्या बोलते हैं, स्टर्नम। उसके पीछे यानी अंदरूनी भाग में सरसराहट सी होती है और उस वजह से कफ स्टार्ट होता रहता है, कफ बना रहता है और कफ एग्रीवेट एट नाइट। अब देखिए यहाँ पे फ्रेश कोल्ड लिखा है और यहाँ पे लिखा है नाइट। नाइट में टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो जाता है, तो जब सोया रहता है, बच्चा हो चाहे बूढ़ा हो चाहे एडल्ट हो, सोए रहते हैं, फिर रात को जब टेम्परेचर कम होता है तो अचानक से बिस्तर से जग जाते हैं और खांसी होने लगती है। और जगने के बाद खांसी आ रही है और बैठना पड़ता है, बैठ जाएंगे तब आराम होगा, अन्यथा खांसी आती रहेगी। तो कफ एग्रीवेट एट नाइट, रात में टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो जाता है तो कफ एग्रीवेट कर जाता है। एग्रीवेट एट नाइट, लाइंग डाउन, बिस्तर पर लेटे रहने से। और आराम कब मिलता है, व्हेन पेशेंट सिट ऑन बेड, लेटे रहने से भी बढ़ जाती है। और तो पेशेंट को बिस्तर पर बैठना पड़ता है, बैठ जाने से थोड़ा सा आराम मिल जाता है। और बर्निंग सोरनेस इन राइट शोल्डर ऑफ द राइट चेस्ट टू द शोल्डर, यानी बर्निंग और सोरनेस है, हल्की सी जलन जैसी प्रतीत होती है राइट साइड में, जहां पे लीवर है राइट साइड में, और उसी के जस्ट ऊपर लंग वाले पोर्शन में वहां पे जलन सी होती है। और जो चेस्ट वाली जो जलन है शोल्डर तक आ जाती है, राइट शोल्डर तक। यानी यहाँ पे देखिए नीचे लीवर है ना, लीवर के जस्ट ऊपर वाले पोर्शन में हल्की सी जलन स्टार्ट होगी और वो राइट शोल्डर तक आ जाती है। और सबसे खास बात और पिक्यूलियर सिम्टम्स क्या है कि कफ ऑफ गैस्ट्रिक ओरिजिन, यानी जो कफ है ये ओरिजिन इसकी जो है रूट काज कहाँ पे है, गैस्ट्रिक में है, यानी पेट में है। और खास बात डकार आने से भी कफ में आराम मिल जाता है और या तो गैस पास होने से भी आराम मिल जाता है। देखिए क्लियर लिखा है कफ ऑफ गैस्ट्रिक ओरिजिन रिलीव बाय इरेक्टेशन, डकार आने से रिलीव हो जाता है। एंड पासिंग फ्लैटस, गैस पास हो चाहे ऊपर से मुंह से या फिर एनस से तो आराम मिल जाता है। तो जरा सा भी ठंड लगती है तो कफ स्टार्ट हो जाता है और जो स्टर्नम है उसके पीछे सुसराहट सी होती है और राइट साइड का जो चेस्ट है वहाँ से जलन जो है शोल्डर तक आ जाती है और रात में बढ़ जाता है सिम्टम्स। और गैस पास करने से चाहे डकार के रूप में हो चाहे फ्लैटस के रूप में हो आराम मिलता है। तो ऐसे लोगों के लिए बेहतरीन तरीके से काम करेगी संगुइनेरिया। संगुइनेरिया का आप मदर टिंचर लीजिए 10 बूंद, हाफ कप
गर्म पानी में डाल करके धीरे धीरे चाय जैसा 3 बार पिए। चाहे छोटा बच्चा हो तो उसको 5 बूंद कर दीजिए, और अगर 8-10 साल से ज्यादा एज है तो आप 10 बूंद हाफ कप गर्म पानी में डालकर 3 से 4 बार पीजिए। कफ में आराम मिलेगा और आपकी जो दिक्कत है वो रिजॉल्व हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी। इस तरह से संगुनेरिया कैनेडेंसिस, इसका पूरा नाम है संगुनेरिया कैनेडेंसिस, इसका मदर टिंचर आपको कफ से आराम दिला सकता है। तो इस तरह से आप इस इंडिकेशन के बेसिस पर इस दवा का यूज करके कफ से निजात पा सकते हैं। अदरवाइज कुछ लोगों की शिकायत होती है कि कफ ठीक ही नहीं हो रहा है। ठीक इसलिए नहीं हो रहा है कि इसकी जो ओरिजिन है वो कहाँ पे है, पेट में गड़बड़ी की वजह से हो रहा है। पेट में गड़बड़ी की वजह से जो चल रही है, और जरा सा भी ठंड लग जाती है, फ्रेश कोल्ड जरा सा ही ठंड लग जाती है, तो दोनों कंबाइंड इफेक्ट्स की वजह से कफ आने लगता है। इस तरह से आपने वीडियो देखा, कुछ बात समझ में आई तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को शेयर भी कर दें ताकि और लोगों का भला हो सके। तो आपने पूरा वीडियो देखा, थैंक यू।